पकड़िए तो। मोटोरोला का है ना। कौन है? मोटोरोला। मोटोरोला। हाँ 5G है कि 4G? 5G है तो क्या? कितना पड़ा? अभी तो सब फोन 5G निकल रहा है। अभी 11,500 मान ली। मोटोरोला है मेरे पास लेकिन 4G। हाँ 4G तो हमारे पास है। फोटो डाल देना है ना? हाँ। हम भी देख लेते हैं मोबाइल में थोड़ा। एकदम देखिए। चार्जर से सब ये है।